क्या आपने कभी नोटिस किया जब कोई जम्हाई लेता है तो हमें भी आ जाती है। जम्हाई यानी यावनिंग सिर्फ नींद आने का संकेत नहीं है। असल में जब हमारा दिमाग थक जाता है या ऑक्सीजन कम मिलता है तो शरीर ज्यादा ऑक्सीजन लेने के लिए जम्हाई लेता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है, जम्हाई कॉन्टेजियस होती है, यानी एक को देख के दूसरे को भी आ जाती है। साइंटिस्ट मानते हैं कि यह एंथोपैथी यानी दूसरे से जुड़ाव का भी संदेश होता है। तो अगली बार जब आपको जम्हाई आए तो समझ जाना, आपका दिमाग रिचार्ज हो रहा है।